नमस्कार दोस्तों, बनाते हैं डिलीशियस एप्पल रेसिपी। इसे बनाने के लिए 2 सेब, वाइट चॉकलेट 150 ग्राम, आधा कप बादाम। सेब को हमने इस तरह से कट कर लिया है और स्टीमर में इसे स्टीम कर देते हैं। 10 मिनट बाद इसे चेक करेंगे। इजीली सेब हमारा कट हो रहा है, साइड में कर देते हैं। इसी में हम अपनी चॉकलेट को भी मेल्ट कर लेंगे। 5 से 7 मिनट में हमारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। दोनों को उतार लेते हैं। सेब को मैश कर लिया है और इसे अपनी वाइट चॉकलेट में मिक्स कर देंगे। इसी के साथ हम इसमें मिक्स करने वाले हैं अपनी दरदरी पीसी हुई बादाम को। तीनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, और हल्का सा क्रंच हम इसमें सेब का और बादाम का रहने देंगे। आप चाहें तो इसे किसी बाउल में भी सर्व कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हमने एक बटर पेपर पहले से ही सेट करके रखा है, ये देखिए, और उसी पे हम इसे फैला देते। ऊपर से हमने डाला इस पर पिस्ता और वर्क से हमने इसे गार्निशिंग करा है। तैयार है हमारी डिलीशियस रेसिपी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।